बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू फार्मिंग इन्फो पीके। फार्मिंग इन्फो पीके में नगीना गोट फार्म के से एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज की वीडियो इंशाल्लाह इंतहाई इंफॉर्मेटिव है, क्योंकि इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि ईटीवी और पीपीआर की वैक्सीनेशन क्यों की जाती है और किन बीमारियों के काम आती है, और ईटीवी और पीपीआर असल में ये बीमारियां है क्या और इसकी क्या अलामत हैं, ये सारी चीज़ें हमारी डिस्कशन का हिस्सा होंगी। इसके साथ साथ हमने ये बात भी उसमें शेयर की है करेंगे कि पीपीआर और ईटीवी की वैक्सीनेशन को क्या इकट्ठा किया जा सकता है या इनमें वक्फा करना चाहिए, कितना वक्फा करना चाहिए, ये तमाम चीज़ें इंशाल्लाह वीडियो में शेयर करेंगे। और ये पीपीआर और ईटीवी की वैक्सीनेशन कैसे तैयार की जाती है और क्यों तैयार की जाती है, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। और इन तमाम मालूमात से इस्तेफादा हासिल करने के लिए वीडियो को आखिरी मिनट तक देखना शर्त है। तो आखिरी मिनट तक देखेंगे तो आपको पूरी समझ आ जाएगी। तो चलिए वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं और प्रैक्टिकली आपको दोबारा साथ साथ में ये भी दिखाएंगे कि जो पीपीआर और ईटीवी की वैक्सीनेशन है इसको करने का तरीकाकार क्या होता है। अच्छा, तो अयूब भाई ये जो ईटीवी की चेक करवा दें। ये लें जी, ये सरकारी जो मिलती है अच्छी है। ये बस ये वो तरीका आइस बॉक्स वाला होना चाहिए जो आप मेरे पास देख भी रहे हैं कि मैंने उसके बगैर नहीं लगानी होती। यानी इसको आइस में रखना है जी। मैक्सिमम तजवीज़ करना कितना होता है टेम्परेचर इसका? चलो जी, हमें तो और इसको भी जो है ज़ीरे जिल्द ही लगाना है, ज़रा जल्दी है जी। एटीवी को भी टीवी तो 1 cc ही लगाएंगे ये भी। ये तैयार प्रेग्नेंट बकरियां हो, चाहे पट्ठे हों, चाहे बच्चा हो, चाहे बड़ा हो। अच्छा, तो एक व्यूअर ने ये कमेंट किया है यार इसको ईटीवी लगी है और पीपीआर भी तो करना है। पीपीआर इसको नहीं, अब हो गया। अब जिसको ईटीवी, आप लोगों का दिमाग ही नहीं बेटा जी। चलो जी, ये एटीवी खुसूसन में ईटीवी ये कौन सी ये बीमारी है? ये इंटेरोटॉक्सिनिया यानी ये इन्फेक्शन है की बीमारी है जी। इस पे सारा वो लिखा हुआ है, आपने उससे तस्वीर देख ली। वैसे बैरूनी तौर पर क्या अलामत होती हैं कि महसूस कर सकता है? पकता है, मोशन भी इसमें थोड़े बहुत लग जाते हैं। जानवर खाना पीना सबसे पहले छोड़ता है। चलो अच्छा, तो अयूब भाई पीपीआर या ईटीवी क्या दोनों वैक्सीन्स को एक ही टाइम में कर सकते हैं? नहीं जी नहीं, एक टाइम पे नहीं। इनका 10 से 15 दिन का गैप देना पड़ता है। अभी ये जो मेरे नए जानवर आए उनको मैं पीपीआर कर रहा हूँ, और पुराने जानवरों को जो मैंने पिछले 10 दिन पहले जो है ना पीपीआर कर ली है उनको ईटीवी कर रहा हूँ। ये आप देख ही रहे हैं, आपके सामने मैंने पीपीआर और ईटीवी दोनों अलग अलग पकड़ी हुई हैं। ठीक है। ये पीपीआर पेस्टिविक और ये आइस बॉक्स, इसमें सारा ये ठंडी या की हुई थी इसलिए बाहर रख लिए, मौसम ठंडा है। अच्छा, तो इसके भी परहेज भाई है। अच्छा, एक व्यूअर ने ये कमेंट किया था क्या गबन बकरी को जो प्रेगनेंसी है जिस बकरी को, उसको ईटीवी या पीपीआर और पीपीआर दोनों कर सकते हैं। वो बिल्कुल तैयार जो है ना बकरी को भी कर सकते हैं, साथ ही वो समझ लें कि बच्चे की भी हो जाती है। यानी इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है? नहीं, ये मेरी अनपढ़ की बात नहीं है, एक पढ़े लिखे डॉक्टर की बात है। मैं नहीं पढ़ा लिखा डॉक्टर, मैंने डॉक्टर से आपके कहने पे मशवरा दोबारा अभी किया। अभी जी मेरे सामने कॉल की है जो, ताकि मैं पहले कर चुका हूँ, लेकिन मेरे बुजुर्गों की तालीम है कि वो कहते हैं मौके पे सारी तसल्ली करवाओ। हाँ जी, नया जी, इन बुजुर्गों की तालीम है कि कोई भी जो बात है वो रेफरेंस के बगैर नहीं करें जी। तो जी साथ में हम वैक्सीन भी कर रहे हैं। तो तसावनत का लफ्ज़ जो है वो हमने आपके साथ शेयर किया था। रबी और नूर शरीफ की घड़ियाँ जो हैं, मुबारक घड़ियाँ, वो महीना चल रहा है। बहुत सारे लोगों को हम फिर से एक बार मुबारकबाद पेश करते हैं, क्योंकि वो दिन भी बिल्कुल करीब है। संडे को 12 रबीउल अव्वल शरीफ है। तो ये आप वैक्सीनेशन का तरीकाकार देख लें कि वैक्सीनेशन ज़ेरे जिल्द इसी तरह पकड़कर ऐसे करनी है, और स्टेप बाय स्टेप आप देख रहे हैं कि जो न्यू जानवर हमारे पास आए हैं यूब भाई के नगीना गोट फार्म पे, उनको हम कर रहे हैं ईटीवी की पीपीआर, क्योंकि आते सबसे पहले मैं पीपीआर करनी होती। तो जो 4-5 जानवर पुराने हैं जो अभी जो सेल नहीं हम कर सके, वो 10 दिन बाद उनकी हम कर देते हैं ईटीवी। हाँ, 10 दिन बाद उनको ईटीवी होगी। यानी मैक्सिमम 10 दिन का जो पीरियड है ना वो वक्फा इसका ज़रूरी है। अदरवाइज़ अगर आप ईटीवी और
पीपीआर की वैक्सीनेशन जो है नहीं कर सकते। ओनली एक टाइम में नहीं कर सकते, कॉमन नहीं हो सकती। तो ये नया ब्रीडर है जी, और इसको हो रही है पीपीआर की। तो यानी ज़्यादा जो इन्फेक्शन है वो ईटीवी की ही इनको मुतासर कर रही है। ईटीवी आजकल करती है, पीपीआर हर बार करती है। यानी पीपीआर, अच्छा पीपीआर की वैसे क्या अलामत होती हैं? शायद पहले भी हम शेयर कर चुके हैं, लेकिन डिटेल्स के साथ नहीं। पहले सबसे पहले खाना पीना छोड़ता है, ठीक है, सुस्त हो जाता है, बुखार जा लेता है, ठीक है, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जो है वो नज़ला शुरू होता है, ठीक है, और उसकी सांस को मसला बनना शुरू हो जाता है। यानी जो चिक्स में, जो मुर्गियों में गोमोरो की बीमारी आ रही है, तकरीबन ये उससे मिलते जुलते कोई वायरस है। बस ऐसे ही है जी हर एक का। लेकिन अब बड़ा अल्लाह का शुक्र है कि बीमारियों की, जानवरों की बीमारियों की तशखीस, तजावीज़ जो हैं उसके लिए हॉस्पिटल्स मौजूद हैं, डॉक्टर्स मौजूद हैं। लेकिन ये है कि आप जाएं स्पेशलिस्ट के पास। बाद औक़ात आप लोग मेरे जैसों से रब्ता कर लेते हैं, हम किसी की मुखालफत में तो नहीं ये बोल रहे, आपके जानवरों के फ़ायदे के लिए हाँ, जानवरों के फ़ायदे के लिए बोल रहे हैं, और उनके फ़ायदे के लिए भी बोल रहे हैं। देखें जी, किसी बंदे से कोई नाजायज़ इंजेक्शन लग जाता है या बीमारी की तशख़ीस सही नहीं हो पाती, तो आपके कहने पे कोई बंदा जो है ना वो सिटी में या प्रॉपर जगह पे ले जाके अपने मवेशी की, अपनी गोश्त की, शीप की ट्रीटमेंट नहीं करवाता, तो सर वो बरोज़े क़यामत वो गुनाह भी आपके साथ होगा। तो हम कोशिश करते हैं कि किसी की भी दिलादारी ना हो, फिर भी कुछ यार, हसद का तो वैसे कोई इलाज नहीं होता, हसद का कोई इलाज नहीं होता, और ये एक बहुत बड़ी बीमारी है। रेफरेंस तो इस वक्त नहीं है अवेलेबल, इंशाल्लाह हम रेफरेंस भी दे देंगे कि हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जैसे आग लकड़ी को। तो व्यूअर्स, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। वैक्सीनेशन का तरीक़ाकार आपने देख लिया ऑलरेडी, इससे पहले भी मोस्ट ऑफ टाइम हम जो तरीक़ाकार है वैक्सीनेशन का, ज़ेरे जिल्द ईटीवी, पीपीआर की दोनों की अलामात भी हमने आपके साथ शेयर की हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह फिर किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ हाज़िर होंगे। अच्छा, जो ईटीवी है, जो पीपीआर की है, ये 2-4 दिन का बच्चा हो उसको भी लगा देंगे? ये ताज़ा सोया बच्चा हो उसको भी लगानी है जी, जो बच्चा होता है बकरी का उसको भी कर देनी है ये वैक्सीनेशन। अच्छा, ईटीवी की प्राइस कितनी है? ईटीवी सस्ती मिल जाती है, ये सरकारी जो है ये तो फ्री मिलती है। ठीक है। वैसे एक कंपनी की आती है, उसकी तस्वीर मेरे पास नहीं है, वो तकरीबन 100 रुपये 80 रुपये इतने की वाइल है। ये नहीं 180 रुपये की। ईटीवी की जो वैक्सीनेशन है वो इंतहाई सस्ती है, तो पीपीआर की महंगी है। अच्छा, इसके अलावा ईटीवी का अगर हो जाए वैक्सीनेशन के अलावा, तो फिर रिकवरी के लिए कोई किया जाता है ट्रीटमेंट? एंटीबायोटिक से दिए जाते हैं, लेकिन याद रखें, मैंने आपको पहले भी ये बता दिया है, ये 2 बीमारियां ऐसी हैं जो जानवर के ठीक होने के बाद भी जानवर को 60 से 70% मार चुकी होती हैं। हाँ, ये तो देखा गया, ये बात तो तजर्बे में आई है अल्हम्दुलिल्लाह, खुद भी छोटा मोटा तो तजर्बा है गोट्स का। 60 से 70% वो जानवर अंदर से मर चुका होता है। बाज़ औक़ात काओलिन या ये जेंटामाइसिन या डेक्सा वगैरह कोई यूज़ करवाते हैं। पैनाकार्ड भी लगता है, डेक्सा भी होता है, लेकिन डेक्सा ज़रा स्टीरॉइड तेज़ है। पैनाकार्ड लगता है थोड़ा, ज़्यादा नहीं। और अल्लाह आपका भला करे, साथ वो एंटीबायोटिक टाइजेंट हो गया, वो हो गया, नया जानवर है नया पीपीआर। अच्छा, जो टाइजेंट है ये गब्बन बकरी के लिए कितना मौजू है? वो तो हाइट या वेट के हिसाब से ये 5 से 7 सीसी तक। अच्छा, गब्बन को भी लगा सकते हैं आप? गब्बन को टाइजेंट का कोई इशू नहीं। और दूसरा जो बताया है वो 5 ग्राम भी इस्तेमाल होता है, जो 5 ग्राम इंजेक्शन है ना जी, पे आता है उसके नाम से भी, जिसको हम ये 5 ग्राम भी कहते हैं। और अल्लाह आपका भला करे, जहन में ना नाम नहीं आ रहा, 1-2 कंपनी के वो भी इस्तेमाल होते हैं। एंटीबायोटिक फिर बहुत से ट्राइबर्सन भी इस्तेमाल होता है, वो फिर जानवर की कंडीशन के मुताबिक चलना पड़ता है। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया व्यूअर्स आपका। आप साथ में ब्रीड्स भी देख रहे हैं और इनको होती वैक्सीनेशन भी, जो कि ज़ेरे जल्द यूज़ की जा रही है। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, इंशाल्लाह फिर किसी नई वीडियो के साथ। और ये वैक्सीनेशन होती क्या है, ज़रा मैंने ये ना इसलिए मुंह पे लिया है, वो जी नहीं, मैं दिखा भी नहीं रहा आपको। ये ऐसा है कि नहीं, अब दिखा दे, वो कहेगा पता नहीं क्या मुंह पे लिया। ये ले, ये दिखा भी देते हैं जी। मुझे ना डस्ट एलर्जी है, तो डस्ट उड़ रही थी जी, वो मुझे भी है। अच्छा, माशाल्लाह सुफियान भी आ गया जी हैं, सुफियान साहब भी ग्रेट बने। जी जी जी। तो वो बनती किससे वैक्सीनेशन, ये होता क्या है
ये एक्चुअली इनके जन्म से, इनके ब्लड से ही तैयार की जाती है। ठीक है। जब जिस जानवर को हो जाता है ना जी। उसका ब्लड, यानी कि जो बीमारी होती है ना उसके अपने जरासीम से वैक्सीनेशन बनती है। ठीक है, हाँ जी बिल्कुल। ये ज़हन में रखिएगा, लोगों को यही नहीं पता है, शायद इसको एक खाली टीका समझते हैं। ये एक जरासीम है, इसलिए इसको बर्फ में रखना पड़ता है, ये टीका नहीं है। पुराना जानवर जैसा कि आप देख रहे हैं हेपेटाइटिस सी बी के लिए जो वैक्सीन तैयार की गई हैं वो एक्चुअली तजर्बा करके लैब्स में तैयार की गई हैं जी। वो ब्लड सैंपल्स और जो बैक्टीरिया वगैरह जो भी जानवर जो हैं वो डिटेक्ट होते हैं उनसे ये बनाई जाती है। नहीं जी, कोई नहीं। कुछ लोग शायद इसको समझते होंगे यार ये हमें लगे रहते हैं मौलवी ये वैसे। एक्चुअली ऐसा है, अगर आपको यकीन नहीं आता आप किसी प्रॉपर डॉक्टर से जो वाकई स्पेशलिज्म में माहर हो, स्पेशलिस्ट हो, ये गोट्स का, शीप्स का या जानवर जिसने वेटरनरी बाकायदा तौर पर ट्रेनिंग ली हो, डिप्लोमा हासिल की हो, आप उनसे जो है वो कंसल्ट करके इस चीज़ को जो है वो वेरीफाई कर सकते हैं कि ये मौलाना हजरात अयूब भाई के साथ मिलके ये वैक्सीनेशन क्यों कर रहे हैं। तो अयूब भाई का भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपका भी व्यू करने का शुक्रिया। बता दें वीडियो अब जी, खैर आज की डेट में अगर किसी ने लेनी है आज या कल तक तो मेरे पास वैक्सीनेशन थी, लेकिन दूसरा है कि ये वीडियो हम इंशाल्लाह कल लगाएंगे तो नहीं, वैक्सीनेशन नहीं, वो आज वैक्सीनेशन ख़त्म हो गया है ऑलरेडी। हम पहले भी अर्ज़ कर चुके हैं कि लाहौर के नाजरीन जो लाहौर से करीबी इलाकों में इजीली रसाई रखते हैं अयूब भाई तक या हम तक, तो हम इंशाल्लाह हमारे पास कुछ जो बची होती है पीपीआर की, तो ईटीवी की तो वैसे इतनी कॉस्टली नहीं है, उतना तो आपका खर्चा आ जाना जितने की आनी है। तो पीपीआर की जो वैक्सीनेशन हमारे पास पड़ी होगी वो हम जो सेव होगी वो हम आपको 2-4 जन नहीं, मसला मिलने का मिलती नहीं है। हाँ जी, अगर वो ईटीवी भी है तो हमारे सरकारी इदारे भी हर वक्त नहीं अवेलेबल है। हाँ जी, ईटीवी भी हर वक्त अवेलेबल नहीं है, नहीं तो सरकारी इदारों से कहाँ मिलती है। हाँ जी, तो पीपीआर की अगर हमारे पास मौजूद होगी तो वो इंशाल्लाह हम आपको देंगे। वो इस चीज़ के मतलब अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं अयूब भाई को या कॉल कर सकते हैं। तो लेकिन कॉल का टाइम वो ऑलरेडी हम पहले गुजारिश कर चुके हैं कि कॉल जब भी करनी है आपने जोहर के बाद करनी है। ये वैसे कौन सी ब्रीड है ये बुच्ची ब्रीड, इसको बुच्ची ब्रीड असल कहते हैं जी। ये असल में कान इसकी ये यानी कि 2 नस्लों का क्रॉस ही है, टैडी शैडी के साथ प्योर देसी का। अच्छा, ये ज़्यादा को ब्रीड्स करती है। हाँ, ये 2 चीज़ में भी अच्छी है। बहुत बहुत शुक्रिया, फ़ीमानिल्लाह, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में एक इंतहाई अच्छी वीडियो के साथ। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिए करें और यार कमेंट्स भी कर दिया करें, ठीक है, बड़ी मेहरबानी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।